हेलो माय यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं फ्लिपकार्ट के 3 ऑर्डर में आपके सामने अनबॉक्सिंग करूंगा जो मैंने ऑर्डर किए थे। तो ये मुझे अराउंड 6 से 7 डेज में डिलीवर हुए हैं। तो आज मैं इन्हें अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ आपके सामने। तो आइए तीनों को एक एक करके अपन अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए सबसे पहले इसको करते हैं अपन। देखते हैं फ्लिपकार्ट कैसा निकलता है अपना प्रोडक्ट। ये टेप बहुत लगाते हैं। तो ये ओपन होने पर ये कुछ मिलेगा आपको, पेपर वगैरह। तो ये वही है जो आप ऑर्डर करते हो उस समय दिखाते हैं। तो आइए मेन अपन बात करते। ये है क्यूकर ओट। ये क्यूकर ओट्स है 1.5 किलो का, 1.5 kg। और ये अराउंड मुझे पड़ा है 229 में, 229 रुपये का 1 किलो का। ठीक है, इसे रखते हैं साइड में अपन। आइए दूसरा पैकेट अनबॉक्सिंग करते हैं जो कि है, देख कर ही पता चलेगा क्या है। तो आप ये है देखिए, तो ये है पेंट, ग्रिप पैंट, लोअर पैंट ग्रिप कॉटन। ठीक है, अब इसी का ब्रांड जो कि त्रिपुर का ब्रांड है, अपन ये तीसरा थर्ड पैकेट अपन अनबॉक्सिंग करते हैं। पैकिंग बहुत ये देते हैं, पैकिंग खुलने में हमको थोड़ा सा मशक्कत आएगी और करना पड़ेगा। इसमें भी यही मिलता है आपको, रसीद वगैरह। इसको करते साइड में, अपना मेन प्रोडक्ट निकालते हैं। तो यही है इसी का ब्रांड त्रिपुर का। ये है टी शर्ट। अच्छा इसको दे दे। एक्सल जो कि है मेरे साइज का। अच्छा है, गुड है। तो आप कमेंट में बताइए कि ये कैसा है और कलर कैसा है इसका। तो ये थी दोस्तों अपने 3 प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग जो कि मेरे पास आ चुके हैं। मैं इन्हें यूज़ करूँगा। तो थैंक यू दोस्तों, बाय। मिलते हैं अगले वीडियो में।